हेलो एवरीबॉडी, वेलकम बैक टू माय चैनल इन्फॉर्मेटिव हाउसवाइफ। फ्रेंड्स, आज मैं एक बहुत ही कॉमन लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाली हूँ। वो है सर्दी खांसी जुकाम की प्रॉब्लम। जो सर्दी खांसी जुकाम की प्रॉब्लम होती है, ये सिर्फ बड़ों में ही नहीं होती, बल्कि बच्चों में भी और इनफैक्ट इन्फेंट्स में भी होती है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको कुछ घरेलू नुस्खे बताऊंगी जिससे आप इसे बहुत हद तक, इनफैक्ट 80 या 100% तक आप इसे ट्रीट कर पाएंगे अपने घर पे ही, ना कि किसी दवाई या डॉक्टर के पास जा करके। फ्रेंड्स, क्या होता है कि हम अगर किसी चीज़ के लिए दवाई खाते हैं तो वो एक चीज़ को तो हील करती है, साथ में दूसरी तरफ अपना एक साइड इफ़ेक्ट भी देती है। जैसे कि हम कहते हैं कि एंटीबायोटिक खाओ तो दांत जो हैं वो पीले हो जाते हैं, या फिर बहुत सारी तरीके की प्रॉब्लम्स होती हैं। तो इसलिए, लेकिन अगर आप घरेलू उपाय करेंगे तो क्या होगा कि उनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगी कि चाहे आपका बच्चा 1 साल से ऊपर है, ठीक है, 1 साल से ऊपर के बच्चे और आपकी उम्र चाहे जितनी भी है, 60 हो जाए, 80 हो जाए, जितनी भी हो जाए, ठीक है, उनके लिए मैं ये टिप्स अपने दूंगी। ठीक है, तो पहला मैं ये आपको बताऊंगी कि सबसे पहले आप क्या करें कि 1 गिलास पानी को गुनगुना करें और उसके बाद आप उसमें 1 चम्मच हनी ऐड करें, यानी कि शहद ऐड करें, और उसे दिन में 3 से 4 बार आप उसे लें। एक दिन में ही अगर आप लेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। लेकिन हाँ, एक बात का ध्यान रखें कि सोने से पहले आप उसे ज़रूर लें, ठीक है, भूलें ना। दूसरी चीज़ क्या है कि आप काढ़ा पिएं, ठीक है, काढ़ा की रेसिपी मैं आपको दे दूँगी और आप उस हिसाब से अपना काढ़ा बना लें। मेरे पास अभी तुलसी की पत्ती अवेलेबल नहीं थी, जिसकी वजह से मैंने नहीं बनाया, मतलब ऐड नहीं किया। आपके पास हो तो आप उसे बिल्कुल ऐड करें, क्योंकि तुलसी में क्या होता है कि एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जो कि सर्दी खांसी जुकाम या जो भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है उसको ट्रीट करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। ठीक है, तीसरी चीज़ मैं आपको बताऊंगी कि मेरे डॉक्टर जब भी मैं अपने बेटे को लेकर के जाती थी उनके पास, तो वो हमेशा ही एक दूध का बताते थे, जो कि है हल्दी अदरक का दूध। ठीक है, उसकी रेसिपी भी मैं आपको दे दूंगी। ये मत सोचिएगा कि बस हल्दी अदरक डाल दी और दूध प्रिपेयर हो गया, नहीं, उसकी रेसिपी मैं जिस तरीके से दूंगी उस तरीके से आप बनाइएगा और आप पाएंगे कि 1 या 2 दिन के अंदर ही, चाहे आप छोटे हों या बड़े हों, जो भी हों, उनकी सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो बिना लेट किए चलते हैं हम रेसिपी की तरफ। फ्रेंड्स, जैसा आप देख रहे हैं, मैंने लिया यहाँ पे अदरक घिसा हुआ, गुड़ लिया है, मैंने दालचीनी लिया है, ये मैंने लिया है लौंग और काली मिर्च, और ये 1 कप पानी लिया है। अब हम क्या करेंगे कि एक बाउल रख देंगे गैस पे, गैस को ऑन कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें ये पानी जो है 1 कप वो हम इसमें डालेंगे। ठीक है, जैसा कि मैंने डाला, आपने देखा। ठीक है, उसके बाद हम इसमें जो भी हमारे इंग्रेडिएंट्स हैं, जैसे कि अदरक घिसा हुआ वो डालेंगे। उसके बाद हम डालेंगे इसमें दालचीनी के बाद हम इसमें 2 मैंने लिया काली मिर्च और 2 लौंग लिया है, ताकि बहुत ज़्यादा हार्ड ना हो, माइल्ड ही रहे, क्योंकि बहुत ज़्यादा सर्दी खांसी की प्रॉब्लम मुझे नहीं थी इसलिए। और गुड़ लिया है मैंने, ये जो गुड़ है वो भी क्या कहते हैं कि वायरस को किल करता है, और साथ ही साथ ये सारी जो प्रॉपर्टी है उसमें ये हेल्प करेंगी। फ्रेंड्स, आप मेरी आवाज़ से समझ पा रहे होंगे कि मुझे खुद ही सर्दी खांसी हुआ है। जी हाँ, मैंने खुद के लिए ही ये काढ़ा प्रिपेयर किया हुआ है। हम इसे चम्मच के सहायता से हिलाते हुए बनाएंगे, ठीक है, ताकि सारी चीज़ें एक दूसरे के साथ काफ़ी अच्छे से मिक्स हो जाए। इसलिए हम इसे हिला देंगे, स्टेयर करेंगे, जिसे इंग्लिश में स्टेयर करना कहते हैं। ठीक है, उसके बाद हम क्या करेंगे कि बॉईल आने तक वेट करेंगे। उसके बाद हम आँच को सिम कर देंगे, मतलब मध्यम कर देंगे। ठीक है, मध्यम आंच पे इसे 2 से 3 मिनट के लिए पकने के लिए हम इसे छोड़ देंगे। उसके बाद आप देखेंगे, थोड़ा सा आंच तेज़ भी कर दीजिए कि उबाल आने लगा। उसके बाद आंच को बंद कर दीजिए और उसके बाद आप इसे छान लीजिए एक छन्नी की सहायता से, और ये आपका काढ़ा रेडी है। फ्रेंड्स, मैं अभी जो मिल्क है उसकी रेसिपी नहीं दे रही हूँ, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। आपको अच्छा लगे तो बिल्कुल सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, सब्सक्रिप्शन मस्ट है, इसमें आपका कोई पैसा नहीं लगने वाला है। और उसके बाद इसमें हनी ऐड कर लें। हनी में एंटीबैक्टीरियल और एंटी जो इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। और फ्रेंड्स, लाइक करें वीडियो को, सब्सक्राइब करें चैनल को और शेयर करें अमॉन्ग नीडी पीपल। थैंक यू।